अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा हार्ट साउंड्स के बारे में। ऑलरेडी हार्ट साउंड का ज़िक्र जो है इससे प्रीवियस जो लेक्चर था हमारा कार्डिक साइकिल का, उसमें भी हमने यही हार्ट साउंड जो है वो डिस्कस किए थे कि जी कार्डिक साइकिल के कौन से फेज़ में जो है कौन सा साउंड जो है वो बनता है और किस वजह से जो है वो बनता है। हमें जी बेसिकली जो है वो पता होना चाहिए कि टोटल जो है हमारे पास 4 हार्ट साउंड्स होते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड एंड फोर्थ हार्ट साउंड। इसमें ये फर्स्ट जो 2 हार्ट साउंड्स हैं उनके बारे में कहा जाता है कि ये ऐसे साउंड्स हैं जो कि हम नॉर्मली स्टेथोस्कोप से जो है हम सुन सकते हैं, मीन्स के ऑडिबल साउंड्स हैं। जो थर्ड हार्ट साउंड है चूँकि उसकी फ्रीक्वेंसी कम है, हम स्टेथोस्कोप से जो है उसको नहीं सुना जा सकता। उसके लिए एक स्पेशल डिवाइस आता है जिसको हम माइक्रोफोन कहते हैं। उससे जो है हम उसको सुनते हैं। जो फोर्थ हार्ट साउंड है वो बिल्कुल भी इनऑडिबल साउंड है। जिसको जो है आप किसी भी डिवाइस से जो है आप उसको सुन नहीं सकते। अलबत्ता आप उसको जो है डिटेक्ट कर सकते हो, एक स्पेशल डिवाइस है जिसको हम फोनोकार्डियोग्राम कहते हैं। अब आते हैं सबको जो है बारी-बारी जो है वो देखते हैं सबकी कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ है जो कि हम फिजियोलॉजी जो है हार्ट साउंड्स की पढ़ रहे तो ज़्यादा जो है हम पैथोलॉजीज़ को जो है वो हम टच नहीं करेंगे। अच्छा जी, जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसके बारे में हमें पता था कि ये हमारे पास आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन के फेज़ में जो है वो बना था और इसकी जो वजह थी बनने की वो क्या थी कि एवी वॉल की क्लोज़र की वजह से जो है ये हमारे पास बन गया था। ऑलरेडी हमने कार्डियक साइकिल में ये एक्सप्लेन किया था, सही है। एवी वॉल की क्लोज़र की वजह से जो है ये बन गया था, सही है। अच्छा, इसकी अगर हम ड्यूरेशन की बात करें तो इसकी टोटल ड्यूरेशन है 0.10 से लेकर 0.17 सेकंड जो है वो हो सकती है। इसकी अगर हम फ्रीक्वेंसी की बात करें तकरीबन 25 से 45 टाइम जो है ये पर सेकंड जो है ये रिपीट हो सकता है। इसके अलावा जो और प्रॉपर्टीज़ है इसके बारे में कहते हैं कि जी ये लॉन्ग है, सॉफ्ट और लो पिच साउंड है, सही है। अच्छा, ईसीजी पे अगर हम इसको डिटेक्ट करना चाहते हैं कहते हैं कि पीक ऑफ द आर वेव पे। अब चूँकि ईसीजी जो है अभी तक हमने नहीं पढ़ा, अगर आप लोगों को समझ में नहीं भी आ रहा तो अभी जस्ट जो है अभी इसको याद रख लें। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसको अगर हमने ईसीजी पेपर के ऊपर डिटेक्ट करना है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर ये पी वेव है, ये आपका क्यू और ये आर वेव है और इससे जो है फिर आपका नीचे जो है ये एस वेव और ये फिर टी। इसको जो है हम आर वेव कहते हैं। पीक ऑफ द आर वेव यहाँ पर जो है इसको जो है वो डिटेक्ट किया जा सकता है, सही है। अच्छा, इसके अलावा जो नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन जो फोनोकार्डियोग्राम के ऊपर जिसके ग्राफ्स बनते हैं वो तकरीबन आते हैं हमारे पास 9 to 13 जो है वो इसके आ जाते हैं, सही है। ये थी इसकी कुछ नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़, सही है। फिर जब भी हम फिजियोलॉजी से हट कर जाएंगे मीन्स के पैथोलॉजीज़ की तरफ फिर देखा जा सकता है कि ये जो है ऐसी कौन-कौन सी कंडीशन है जिसमें जो है ये बहुत ज़्यादा लाउडर हो जाता है, जैसे कि स्टेनोसिस वगैरह में भी, सही है, या डब्ल्यूपीडब्ल्यू सिंड्रोम जो है उसमें या जो है इससे बन जाता है कैनन साउंड भी जो है ये बन जाता है अक्सर जो है एवी ब्लॉक वगैरह में। ये थी इसकी फर्स्ट हार्ट साउंड। अच्छा, जो सेकंड हार्ट साउंड है उसके बारे में हमने कहा था कि ये प्रो डायस्टोल फेज़ में जो है वो बन जाता है और इसकी जो वजह है बनने की वो है सेमिलुनर वॉल की क्लोज़र। सेमिलुनर वॉल की क्लोज़र से जो है ये बन जाता है। इसकी जो ड्यूरेशन है वो है तकरीबन 0.10 से 0.14 सेकंड की। फ्रीक्वेंसी जो है इसकी तकरीबन है 50 टाइम्स जो है ये पर सेकंड में जो है ये रिपीट हो सकता है, सही है। और जो इसकी जनरल प्रॉपर्टीज़ है वो ये हो सकती है कि ये जो है शॉर्ट है, शार्प और हाई पिच का जो है ये साउंड है, सही है। और इसकी जो अपीयरेंस है ईसीजी के ऊपर कहते हैं कि ये अपीयर होता है ईसीजी के ऊपर जो टी वेव होती है ये हमारे पास टी वेव है, सही है। कहते हैं कि आफ्टर द, या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि प्रीसीड और अपीयर 0.09 सेकेंड आफ्टर द टी वेव, मीन्स जैसे ही जो है वो टी वेव ख़त्म हो जाती है यहाँ पर जो है हमें ये
साउंड जो है वो सुनाई देता है। फर्स्ट हार्ट साउंड जो था वो पीक ऑफ आर वेव था, और ये जहाँ पे टी वेव जो है जहाँ पे ख़त्म हो जाती है, सो यहाँ पे जो है ये हमें सुनाई देती है। सही है। जो नंबर ऑफ वाइब्रेशन है फोनोकार्डियोग्राम के ऊपर, सो वो तकरीबन इसके बनते हैं 4 to 6 जो है इसके बन जाते हैं। क्लियर है। अच्छा जी, इसके बाद आते हैं हम थर्ड हार्ट साउंड की तरफ। अच्छा, सो जो थर्ड हार्ट साउंड है उसके बारे में हमने कहा था कि ये रशिंग ऑफ द ब्लड की वजह से जो है ये बन गया था। सही है। कहाँ से? एट्रियम से जो ब्लड आया था बहुत प्रेशर के साथ टू द वेंट्रिकल्स, ये इसकी वजह थी, इसकी कॉज थी। और फेस कौन सा था? रैपिड फिलिंग फेस था। इसके अलावा ये भी शॉर्ट है, लो पिच साउंड है, और इसकी जो ड्यूरेशन है वो और भी कम हो जाती है, तकरीबन 0.07 से लेकर 0.10 तक। सही है। और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो तकरीबन 1 to 6 है पर सेकंड के हिसाब से। ईसीजी में अगर हम इसको देखना चाहते हैं, सो जहाँ पे टी वेव ख़त्म हो जाती है, मींस के जहाँ पर एक साइकिल कंप्लीट हो जाता है, यहाँ से दोबारा से अब नया साइकिल बनेगा, यहाँ से फिर से जो है वो पी वेव बनेगी। सो पी और टी वेव के दरमियान जो है कहते हैं कि ये अपेयर होता है। सही है। जहाँ से एक साइकिल ख़त्म हो गया, जहाँ से दूसरा साइकिल बनने जा रहा होता है, मींस दूसरा पी वेव, एक पी वेव तो ये था ना। सही है। ये पी वेव था, फिर क्यू आर एस। सही है। ये आपके पास क्यू, ये आर, और ये एस, ये टी। जहाँ पे टी ख़त्म होके अब नया साइकिल बनने जा रहा था पी वेव, सो पी से पहले, टी के बाद और पी से पहले जो है ये अपेयर होता है। सही है। अच्छा, इसके अलावा हम कहते हैं कि जो नंबर ऑफ वाइब्रेशन है फोनोकार्डियोग्राम के ऊपर, सो वो इसके आते हैं तकरीबन 1 to 4। क्लियर है। अच्छा, इसके बाद जो फोर्थ हार्ट साउंड है, सो उसके बारे में जो है वो कहा जाता है कि वो क्यों बनता है? बिकॉज ऑफ द कंट्रैक्शन ऑफ द एट्रियम मसल। और कौन सा फेज था? एट्रियम का सिस्टोलिक फेज था। सही है। एट्रियम के सिस्टोलिक फेज में जो है ये बन जाता है। इसकी जो ड्यूरेशन है वो तकरीबन 0.02 से लेकर 0.04 सेकेंड है, और इसकी फ्रीक्वेंसी है पर सेकेंड वो तकरीबन 1 to 4 है पर सेकेंड के हिसाब से। सही है। इसकी जो जनरल प्रॉपर्टीज़ है वो ये है कि जी ये सिर्फ सुनाई देता है हमें पैथोलॉजिकल कंडीशन में, शॉर्ट है, लो पिच साउंड है। सही है। और चूँकि ये जो है हम कहते हैं कि इनऑडिबल है, सो इसको जो है हम सुन भी नहीं सकते किसी भी डिवाइस से। क्लियर है। और अगर हम इसकी बात करें कि एग्जैक्टली जो है वो इसकी जो नंबर ऑफ वाइब्रेशन है या वेव्स है जो कि बनती है फोनोकार्डियोग्राम की, सो वो तकरीबन 1 to 2 जो है इसकी आ जाती है। क्लियर है। अच्छा, और ज़ाहिर सी बात है, जैसे हमने कहा कि जब कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन होगा, सो तब जो है ये हमें सुनाई देगा, जैसे कि हार्ट फेलियर वगैरह। सो जब हमारी वेंट्रिकल जो है वो स्टिफ हो जाती है, सो देन जो है हमें ये सुनाई देती है। अच्छा, हम अभी जैसे हमने स्टार्ट में कहा कि जस्ट फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड है, उसको हम नॉर्मल स्टेथोस्कोप से जो है हम सुन सकते हैं। सो फर्स्ट हार्ट साउंड में भी तो फिर हम कहते हैं ना कि फर्स्ट हार्ट साउंड में जो है अगेन फिर 2 साउंड हमारे पास आ जाती है। एक है ट्राइकस्पिड और एक है बाइकस्पिड, या जिसको हमने माइट्रल वॉल जो कहा था। और इसी तरीके से सेकंड हार्ट साउंड के लिए भी हमारे पास चूँकि 2 वॉल्स है, मीन्स के हमारे पास पल्मोनरी वॉल है और साथ में एयोर्टिक वॉल जो है। सही है। सो फर्स्ट हार्ट साउंड मीन्स अगर हमें कोई कहे कि आप जो है फर्स्ट हार्ट साउंड सुन लो या जो है चेक कर लो, सो हमने ट्राइकस्पिड वॉल को भी जो है सुनना होगा, बाइकस्पिड को भी सुनना होगा। अगर हमें कोई कहे कि नहीं सिर्फ सेकंड हार्ट साउंड सुन लो, तो फिर हमने पल्मोनरी वॉल को भी चेक करना होगा और एयोर्टिक वॉल को भी चेक करना होगा। हाँ, अगर कोई डॉक्टर या कोई सुपरवाइज़र आपको कोई स्पेसिफिक नाम ले लेता है कि सिर्फ ट्राइकस्पिड वॉल चेक कर लो, सो फिर आपने वही जो है वो चेक करना होगा। सही है। सो अब हमने स्टेथोस्कोप जो है वो कहाँ पे जो है रखना होगा, इन चारों लोकेशंस की साउंड को डिटेक्ट करने के लिए। अगेन रिपीट कर रहा हूँ, चाहे ट्राइकस्पिड हो चाहे बाइकस्पिड हो, ये दोनों ही फर्स्ट हार्ट साउंड है। चाहे पल्मोनरी वॉल का साउंड आप चेक कर रहे हो या जो है आप एयोर्टिक वॉल का, ये दोनों ही सेकंड हार्ट साउंड है। सो कहा जाता है चूँकि जो हार्ट की जो लोकेशन है हमारे बॉडी में,
वो जो है बिल्कुल ऐसा सीधा जो है वो नहीं है चेस्ट वॉल में जो इसकी पोजीशन है या चेस्ट कैविटी में। सो वो ज़रा सा जो है हम कहते हैं कि ये हॉरिज़ॉन्टली जो है वो प्रेज़ेंट होता है, बल्कि एक तरीके से जो वेंट्रिकल्स होते हैं वो थोड़े से ऐसे ऊपर जो है वो आए होते हैं और जो एट्रियम होता है वो ऐसे नीचे की तरफ जो है वो गए होते हैं। सो उसके अकॉर्डिंग हमें बताया जाता है कि अगर आपने ट्राइकस्पिड साउंड अगर मालूम करना है तो उसकी जो लोकेशन है वो एग्ज़ैक्टली ज़िपॉइड प्रोसेस स्टेर्नम का जो लोअर पार्ट होता है ज़िपॉइड प्रोसेस उस एरिया पे अगर हम स्टेथ को रखेंगे सो एग्ज़ैक्टली हमें वहाँ पर सुनाई देगा हमारे पास ट्राइकस्पिड वाल की साउंड जो है वहाँ पर जो आपको फ़ील होगी। अगर आपने माइट्रल वाल या जिसको हम बाइकस्पिड कहते हैं अगर वो आपने सुनना है सो स्टेर्नम से आपने क्या करना है, आपने लेफ़्ट साइड जाना है, सही है, 5th इंटरकोस्टल स्पेस में तकरीबन 10 सेंटीमीटर फ्रॉम द मिड लाइन, सही है। स्टेर्नम से फॉर एग्ज़ाम्पल ये स्टेर्नम है, सही है, और ये बॉडी का जो है वो लेफ़्ट साइड है, ये बॉडी का जो है राइट साइड है। सो और ये यहाँ पर चूँकि ऐसे रिब्स मौजूद होते हैं ना सारे, सही है, तो ऐसे अगर ये फर्स्ट रिब है सो 1 2 3 4 5 अभी ये 5 है। सो स्टेर्नम से तकरीबन 10 सेंटीमीटर जो है लिटरली आना है। सो यहाँ पर जो है आपने फिर अपने जो स्टेथोस्कोप की जो चेस्ट पीस होता है वहाँ पर जो है आपने इसको रखना है, तो यहाँ पर जो है आपको सुनाई देगा। अच्छा, अब रहेगा सेकंड हार्ट साउंड जो कि पल्मोनरी वाल और एओर्टिक वाल है, तो उन दोनों के लिए हमारे पास है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है। सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है बिल्कुल करीब जो है स्टेर्नम के साथ, सही है। फॉर एग्ज़ाम्पल ये फर्स्ट हमारे पास है इंटरकोस्टल स्पेस, ये सेकंड, सही है। सो बिल्कुल ये जो है इसकी लोकेशन होती है। इसी तरीके से यहाँ पर भी फॉर एग्ज़ाम्पल ये कई सारे रब्स है, सही। सो फर्स्ट एंड सेकंड, सो एग्जैक्टली यहाँ पर। अब यहाँ पर जो एक चीज़ जो पॉइंट हमने समझनी है, जब हम एनाटॉमी में जब हम पढ़ाते हैं सो हम तो कहते हैं कि जो पल्मोनरी वॉल होता है वो हार्ट के राइट साइड पे, मतलब कि बिटवीन द जो हमारा राइट वेंट्रिकल और जो पल्मोनरी आर्टरी है वहाँ पर जो है वो लोकेट होता है, और जो एओर्टा होती है जहाँ से निकलती है सो वो जो है लेफ़्ट साइड पे आता है। लेकिन चूँकि हार्ट की जो लोकेशन है हमारी बॉडी के अंदर वो थोड़ी-सी जो है हम कहते हैं कि थोड़ी-सी हॉरिज़ॉन्टली जो है वो मौजूद होता है। सो इसकी वजह से इन वॉल्स की जो पोजीशन है बॉडी के अंदर वो भी चेंज हो जाती है। सो जिस तरीके से हम एनाटॉमी में स्टूडेंट्स को हम समझाते हैं, यहाँ पर जब हम इनकी साउंड डिटेक्ट करने जाएँगे सो बिल्कुल वो जो है आपने अपोज़िट जो है वो आपने अपने ज़हन में जो है वो लानी है। मीन्स कि अगर आपने पल्मोनरी वॉल को अगर डिटेक्ट करना है सो जी एक चीज़ तो कन्फर्म है कि सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस होगा, लेकिन राइट की बजाय आपने लेफ़्ट इंटरकोस्टल सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे जो है वो इसको चेक करना होगा। और अगर आपने एओर्टिक को अगर आपने चेक करना है सो फिर आपने लेफ़्ट की बजाय राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे जो है वो स्टेप जो है वो रखना होगा। सो यहाँ पर ये पॉइंट जो है ये थोड़ा सा अपोज़िट जो है वो हो जाता है। आई होप सो कि आपको जो है ये चीज़ें क्लियर होगी। अगर नहीं है क्लियर या किसी भी पॉइंट में अगर कोई मसला है सो आप फिर मुझसे दोबारा भी जो है आप लोग ये टॉपिक या इसके बारे में कोई भी ऐसा पॉइंट जो है सो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। फ़िलहाल के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।